दोस्तों, कहा जाता है कि नाम का असर व्यक्ति के स्वभाव पर भी पड़ता है। शास्त्रों के अनुसार व्यक्ति के नाम का प्रभाव व्यक्ति के निजी जिंदगी पर असर करता है। नाम का पहला अक्षर लोगों के कई राज बयां करता है। दोस्तों, पिछले वीडियो में हमने आपको ए, बी, सी और डी नाम वाले व्यक्ति के स्वभाव के बारे में बताया था। आज इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताने जा रहे हैं ई नाम वाले व्यक्ति के स्वभाव के बारे में। दोस्तों, आपको बता दें कि ई नाम वाले व्यक्ति ज़्यादातर मुंहफट किस्म के होते हैं। हंसी मजाक की जिंदगी जीना इन्हें पसंद है। ई नाम वाले व्यक्ति को अपने इच्छा अनुरूप सारी चीज़ें मिल जाती हैं। जो इन्हें टोका टाकी करे उनसे किनारा भी तुरंत कर लेते हैं। ई नाम वाले व्यक्ति प्रायः जिंदगी को बेतरतीब जीना पसंद नहीं करते। इन्हें सारी चीज़ें सलीके और सुव्यवस्थित रखना ही बेहद पसंद है। ई नाम वाले व्यक्ति प्यार को लेकर उतने संजीदा नहीं रहते, इसलिए इनसे रिश्ते पीछे छूटने का किस्सा लगा ही रहता है। बताया जाता है कि ई नाम वाले व्यक्ति शुरुआत में दिलफेक आशिक की तरह व्यवहार करते हैं, क्योंकि इनका दिल कब किस पर आ जाए कह नहीं सकते। लेकिन एक सच यह भी है कि जिन्हें यह फाइनली दिल में बिठा लेते हैं उनके प्रति पूरी तरह सच्चे हो जाते हैं। सफलता की बात करें तो ई नाम वाले व्यक्ति को सफलता मिल ही जाती है, चाहे वह विलंब से हो, लेकिन उनके मन के मुताबिक उन्हें सफलता निश्चित रूप से प्राप्त होती है। दोस्तों, हमें उम्मीद है कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। आप हमारे YouTube चैनल मेल बिहार को सब्सक्राइब करें और हमारे इस वीडियो को लाइक और शेयर करें। धन्यवाद।